Hello students, today we will discuss about another type of operating system, that is distributed operating system and network operating system. Firstly, we discuss about distributed operating system. What is distributed operating system? In distributed operating system, various autonomous interconnected computer communicate each other using a shared communication link. आपके पास में क्या होता है कि various autonomous means different आपके पास में क्या है interconnected computer communicate with each other using shared communication लिंक और नेटवर्क. इंडिपेंडेंट सिस्टम पोसेस देयर ओन मेमोरी यूनिट एंड सीपीयू. कि आपके पास में जितने भी सिस्टम होते हैं, इंटरडिपेंडेंट सिस्टम है, उनकी खुद की क्या होती है, मेमोरी एंड सीपीयू. ओके, दीज आर रेफर्ड टू एज लूजली कपल्ड सिस्टम और डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम. दिस सिस्टम प्रोसेसर डिफर इन साइज एंड फंक्शन. द मेजर बेनिफिट ऑफ वर्किंग विद दीज सिस्टम टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम इज दैट इट इज ऑलवेज पॉसिबल दैट वन यूजर कैन एक्सेस द फाइल और सॉफ्टवेयर which are not actually present on system but some other system connected with this network, that is remote access is enabled within the device connected in that network. The basic architecture of distributed system CPU, disk, memory. CPU, memory, operating system interconnected with each other via communication link, that is distributed link, or another system that is CPU has on its CPU and memory. CPU, memory interconnected via a network, and this is the basic architecture of distributed operating system. Now, advantage of distributed operating system. Failure of one will not affect the other network communication as all systems are independent from each other. The first advantage is failure of one system will not affect other network communication. Okay, because all the system are independent from each other. The second advantage is electronic mail increase the data exchange speed. Third one is since resources are being shared, computation is highly fast and durable due to shared resources. Fourth one is load on host computer reduces. Fifth one is these systems are easily scalable as many systems can be easily added to the network.
Next one is delay in data processing. Delay in data processing reduces. Okay. Now we discuss about disadvantage. Distributed OS. Disadvantage of distributed operating system is failure of the main network will stop the entire communication. Advantage तो क्या है कि आपके पास में अगर एक system fail होता है तो आपके complete system को वो effect नहीं करता. But अगर आपका main system जो आपका host computer है अगर वो fail हो जाता है तो आपकी जो communication है वो क्या हो जाएगी? Stop. तो first disadvantage क्या है? Failure of main और host computer network will stop the entire communication. Okay. Second disadvantage is कि आप जब distributed system में कुछ भी establish करते हो लैंग्वेज को तो वो आपका क्या होता है आर नॉट यूज टू वेल डिफाइंड. कि आपके पास में ज़रूरी नहीं होता कि उस लैंग्वेज को आपके पास में उसको उसकी नॉलेज होना ज़रूरी है. थर्ड डिसएडवांटेज इज कि दीज टाइप ऑफ सिस्टम आर नॉट रीडली अवेलेबल एज दे आर वेरी एक्सपेंसिव. कि वो आपके पास में क्या होता है कि वो आपके पास अवेलेबल नहीं होते क्योंकि वो बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं और जो उनका सॉफ्टवेयर होता है वो भी क्या होता है कॉम्प्लेक्स होता है और नॉट अंडरस्टूड. अब बात करते हैं हम एग्जाम्पल ऑफ टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम. टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड ओएस. फर्स्ट वन इज क्लाइंट सर्वर सिस्टम पीयर टू पीयर सिस्टम मिडलवेयर. दीज आर द टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम. Now, example of distributed operating system. So, example of distributed operating system, first one is Locus. Locus operating system can be accessed local and remote file. Local and remote file in simultaneously without any location हिंड्रेंस. कि आपके पास में जो लोकल ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसमें आप जो भी डेटा एक्सेस करते हो वो लोकली भी कर सकते हो और रिमोटली फाइल को भी एक्सेस कर सकते हो और उस आप एक साथ भी कर सकते हो इनको. ठीक है. सेकंड वन इज मिक्रोस. मिक्रोस ऑपरेटिंग सिस्टम मेंटेन द बैलेंस लोड ऑफ डेटा वाहिर अलॉटिंग द जॉब्स टू ऑल नोड्स ऑफ एंटायर सिस्टम. कि आपके पास में जितने भी सिस्टम है जो आपके नोड्स हैं जो इंटरकनेक्टेड सिस्टम है आपके उनके पास में जो उनका लोड होता है डेटा का उनको बैलेंस करता है और ये आपका क्या है मिक्रोस. नेक्स्ट वन इज इरिक्स. इरिक्स डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम इज यूज इन यूनिक्स सिस्टम वी एंड लाइनक्स. ओके. एंड नेक्स्ट वन इज डाइनिक्स एक्स सोलारिस मैक OSF1. OSF1 आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कंपेटिबल होता है किसके यूनिक्स और आपका डिजाइन होता है किसके लिए ओपन फाउंडेशन. ओपन फाउंडेशन सॉफ्टवेयर कंपनी. मैक ऑपरेटिंग सिस्टम अलाउ मल्टी थ्रेडिंग एंड मल्टी टास्किंग फीचर. सोलारिस डिजाइंड फॉर सन मल्टी प्रोसेसर वर्क स्टेशंस. AIX
ऑपरेटिंग सिस्टम इज डिजाइन फॉर IBM RS 6000 कंप्यूटर्स. डाइनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम इज डेवलप्ड फॉर सिमिट्री मल्टी प्रोसेसर कंप्यूटर्स. दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट अनदर टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, दैट इज नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम. नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम रन ऑन ए सर्वर एंड प्रोवाइड द कैपेबिलिटी टू मैनेज डेटा, यूजर्स, ग्रुप्स, सिक्योरिटी, एप्लीकेशन एंड अदर नेटवर्क फंक्शन. दिस टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम अलाउ शेयर्ड एक्सेस ऑफ फाइल्स, प्रिंटर्स, सिक्योरिटी एंड अदर नेटवर्किंग फंक्शन. Over a small private network. अगर आप नोट जो आप कर एक इम्पोर्टेंट पॉइंट नोट यहाँ पे करेंगे कि जो डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसमें जो उसके पास में जो कॉन्फ़िगरेशन उसकी होती है, तो जो एक दूसरे से कनेक्टेड सिस्टम है उनको नहीं पता होता कि वो एक दूसरे से कनेक्टेड है, क्योंकि वो एक्सेस करते हैं तो उनको ये खुद को भी उनका जो प्रेजेंट है डेटा उनको नहीं पता होता. लेकिन जो डिस्ट्रीब्यूट नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है इसके अंदर क्या होता है, जो भी सिस्टम आपस में कनेक्टेड होते हैं तो यूजर उनसे क्या होता है अवेयर होता है उसकी कॉन्फ़िगरेशन से, और जो यूजर उसके साथ में नेटवर्क में कनेक्ट होते हैं उनसे वो अवेयर रहता है जो उसके पास पास जो कॉन्फ़िगरेशन जो आर्किटेक्चर होता है उससे. ओके, तो बेसिकली उस आपके पास में जो आपके इंडिविजुअल कनेक्शन और नेटवर्क होते हैं उससे यूजर वेल अवेयर रहता है उसकी कॉन्फ़िगरेशन से. तो जो दिस टाइप ऑफ कंप्यूटर properly known as tightly coupled system. जो distributed operating system होता है उसको आप क्या बोलते हैं, loosely coupled system, और जो आपका network operating system होता है उनको आप क्या बोलते हो, tightly coupled system. Now we discussed about architecture of network operating system. Network operating system run on फाइल सर्वर, दैट इज सर्वर, फाइल सर्वर रन ऑन सर्वर कनेक्टेड विद क्लाइंट वन, क्लाइंट टू, क्लाइंट थ्री एंड क्लाइंट फोर. दिस इज द बेसिक आर्किटेक्चर ऑफ नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम. एडवांटेज ऑफ नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम, हाईली स्टेबल. फर्स्ट एडवांटेज इज हाईली स्टेबल सेंट्रलाइज्ड सर्वर. सेकंड वन इज सिक्योरिटी कंसर्न आर हैंडल्ड बाय सर्वर थ्रू सर्वर. थर्ड वन इज न्यू टेक्नोलॉजी एंड हार्डवेयर अपग्रेडेशन आर इजली इंटीग्रेटेड विद द सिस्टम. फोर्थ वन इज सर्वर एक्सेस आर पॉसिबली रिमोटली फ्रॉम डिफरेंट लोकेशन. And type of system. These are the basic advantage of network operating system. Now disadvantage of network operating system. Disadvantage. First one is server are costly. Second one is
User has to depend on central location for most operation. क्यों? क्योंकि आपका जो नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किस पे रन करता है? सर्वर पे. टोटली डिपेंड किस पे होता है? सर्वर पे. तो जो आपका यूजर है वो मतलब जो भी ऑपरेशंस करता है वो उसके लिए वो किस पे डिपेंड रहता है? सेंट्रल लोकेशन पे. थर्ड वन इज मेंटेनेंस एंड अपडेट्स आर रिक्वायर्ड रेगुलरली Example of network operating system. First one is Microsoft Windows Server 2003, Microsoft Windows Server 2008, Unix, Linux, Mac, OS X, Novell, NetWare, BSD. These are the example of network operating system. And that's all for today.